तो सब्सक्राइब कर दो अरसलान ब्लॉग्स टीवी को और प्रेस कर दो इस घंटे को ताकि आपको मिले मेरे अपडेट सबसे पहले। हेलो व्यूवर, दिस इज अरसलान बैक अगेन विद अ न्यू व्लॉग। आज हम जा रहे हैं लाल किला, वहाँ पे बर्ड्स की मार्केट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाई पहले ये दिखा रहा हूँ मैं, ये रैबिट्स हैं, ये 250 का पेयर है। और ये बजरी है, इसका 300 पेयर है। और ये कॉकटेल जो थी, ये इसका 3-3,500 रुपये का पेयर था। ये नहीं बज रही है, ये भी बज रही है। 300 रुपये का पेयर है इसका। ये भी कॉकटेल है। ये भी बज रही है। ये पिस्ते खरगोश रखे हुए हैं, ज्यादातर बज रही है। ये देखो 300 रुपये का पेयर था, 1 मेल 1 फीमेल। वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लो। और ये थी फिंच, इसका पेयर था 250 फॉर पेयर। देख सकते हैं आप, 250 फॉर पेयर। तो ये पिंजरे थे, ये वाला पिंजरा था 300 रुपये का, और ये वाला भी 300 के आसपास का ही था। और ये 150 रुपये तक का था। और ये ऊपर वाला 100 रुपये का था। ये वाला 300, 350, अलग अलग प्राइस थे। 350 रुपये का था ये ब्लू वाला, और वो ग्रीन वाला भी 350 का था। ये 350 का था। तो भाई आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्रेस कर दें घंटे को, ताकि आप खोलने में अपडेट सबसे पहले।